आज की वीडियो में हम लोग करने वाले हैं अनबॉक्सिंग। ये वाला जो वीडियो है ये कोई सोचा समझा प्लान किया हुआ वीडियो नहीं है जो हम लोग बना रहे हैं। तो ये वीडियो मेरा आया था पर्पल से, कुछ मैंने सामान मंगवाया था तो मैंने सोचा चलो आप लोगों के साथ अनबॉक्सिंग करते हैं और साथ साथ में आप लोगों को भी दिखाते हैं क्या मंगवाया है मैंने पर्पल से। तो अभी हम लोग छत पे बैठे हुए थे तो यहाँ पे हम लोगों को कुछ सीज़र वीज़र मिली नहीं, तो इसीलिए ये क्या कर रहे हैं कि ना एक जो कांटा टाइप का होता है ना उससे हम लोग ये बॉक्स खोल रहे हैं, थोड़ी सी पागलपंती सी कर रहे हैं। और इसमें मैंने मंगवाया है, अभी ये ओपन करके दिखाते हैं आप लोगों को। और ये हो गया है बॉक्स। हमारा खुरापाती आइडिया जो है थोड़ा सा काम आ गया आज। तो अब इसमें से हमारा निकलने वाला है तोहफ़ा जो मैं बहुत दिनों से सोच रही थी मंगवाने के लिए। कम से कम 2 बार, हाँ, एक बार मैंने ऑर्डर किया फिर मैंने कैंसिल कर दिया, दोबारा मैंने ऑर्डर किया, फिर उसके बाद ये आ पाया है। तो इसमें निकला है खजाना। ये खजाना है वाओ का। मैंने यहाँ पे शैम्पू और एक वाओ का कंडीशनर मंगवाया है। वैसे मैंने बहुत सारे लोगों के यूट्यूबर्स के क्या है वीडियो देखे हैं जिसमें वो लोग बोलते हैं वाओ बहुत अच्छा शैम्पू है, बहुत अच्छा कंडीशनर है। तो मैंने सोचा चलो मैं भी ट्राई करके देखती हूँ। उसके साथ एक फ़ेस वॉश भी मंगवाया है जो कि अभी मैं आप लोग को दिखाऊंगी। पहले दिखाते हैं ये जो शैम्पू और कंडीशनर है कि इसमें हम लोग सिर्फ अनबॉक्सिंग कर रहे हैं। कुछ दिनों बाद जब मैं इसको कुछ दिनों तक यूज़ कर लूँगी उसके बाद मैं इसका रिव्यू दूँगी, क्योंकि भाई हम जब तक मैं यूज़ नहीं कर लेती हूँ, मुझे अच्छा नहीं लग जाता, तब तक मैं आप लोगों को रिव्यू इसका नहीं दूँगी। तो अभी ये सिर्फ़ ओनली अनबॉक्सिंग का वीडियो है कि इसका पैकेजिंग वगैरह कैसा होता है। तो अभी फ़िलहाल तो आप लोगों को पैकेजिंग दिखा रहे हैं। तो ये इसमें आपको ये पैक कर रखा है और उसके बाद ये कार्डबोर्ड की पैकेजिंग है और मतलब पैकेजिंग अच्छी है इसकी, कमाल की एकदम लग्ज़रियस पैकेजिंग लग रही थी मुझे। और इसमें आप लोग देख सकते हो क्या-क्या लिखा हुआ है। ये शैम्पू पैराबिन फ्री है, सल्फेट फ्री है एंड अनियन का बना हुआ है, रेड अनियन सीड ऑयल इस टाइप का कुछ है, अभी मैंने ठीक से नहीं देखा है। वैसे तो ये एक शैम्पू पड़ता है 499 रुपीज़ का, लेकिन मैंने कुछ ऑफ़र्स वग़ैरह लगाए तो ये शैम्पू और कंडीशनर मुझे काफ़ी अच्छे, मतलब ऑफ़र्स लग गए थे तो काफ़ी अच्छे प्राइस में मैंने ले लिया इनको। और एक फ़ेस वॉश मैंने लिया है जो कि फ़ेस वॉश तो सस्ता सा है, 74 रुपीज़ का फ़ेस वॉश लिया है जो 100 ml का है। अब ये देख रहे हो, ये यहाँ पे शैम्पू है, आई थिंक कि कंडीशनर है, आई थिंक कंडीशनर है ये। तो कंडीशनर भी 499 रुपीज़ का इसमें दिया हुआ है, लेकिन ये भी ऑफर्स में मिल गया था। टोटल प्राइस अभी मैं आप लोग को बताऊंगी। इसमें सारे इंस्ट्रक्शन लिखे हैं, क्या क्या करना है, कैसे यूज़ करना है, क्या नहीं करना है, सारी चीज़ें लिखी हुई हैं, ब्ला ब्ला ब्ला। उसके बाद ये ओपन कर रहे हैं, ये है फेस वॉश। और फेस वॉश का नाम क्या है, पूरा नाम बहुत बड़ा नाम है शायद। तो इसको जब ओपन करेंगे जब मैं आप लोगों को बताऊंगी कि क्या नेम है। वैसे बहुत टाइम लग रहा था ओपन करने में, लेकिन यार थोड़ा सा आलस कर गए सीज़र वगैरह लाने में। तो पैकेजिंग जो होती है ना वो काफ़ी कमाल की लगती है मुझे, पर्पल वालों की भी और फ्लिपकार्ट वालों की भी पैकेजिंग मुझे अच्छी लगती है। और अमेज़ोन से तो अभी थोड़ा कम, अमेज़ोन से थोड़ा कम शॉपिंग करती हूँ। और इसके बाद जो ये फेस वॉश है ये भी मुझे अच्छा लगा, एक आध बार मैंने यूज़ करके देख लिया, जब आया था तब मैंने एक बार यूज़ करके देखा था। तो खुशबू वगैरह अच्छी है। अब कुछ दिन यूज़ करके देखते हैं तब पता चलेगा कि हाँ एक्चुअल में कैसा है और किस किस स्किन टाइप के लिए अच्छा रहेगा। तो जब आप इसकी मतलब बॉटल देखते हो ना तो काफ़ी अच्छी लगती है। उसके बाद आपको ऐसी पैकेजिंग मिल जाती है। अभी ये जब पैकेजिंग खोला तो उसके ऊपर भी ये वाली पैकेजिंग है। अब इसको भी खोलो, फिर उसके बाद इसका जो कैप है ना वो अच्छा है। अगर आपका मतलब ज़्यादा अमाउंट नहीं निकलेगा, अगर आप यूज़ करते हो तो ज़्यादा अमाउंट वेस्ट नहीं होगा। इसमें लिखा है नाम मलबेरी एंड रोज़ फेस वॉश। तो इसमें आप देख सकते हो कि ये पीएच को लेवल करता है, आपकी स्किन को रिफ़्रेश करता है। अब लिखा तो बहुत कुछ हुआ है, लेकिन जब मैं कुछ दिन यूज़ कर लूँगी तब आप लोगों को बताऊँगी कि हाँ ये अच्छा फेस वॉश है या नहीं, आप लोग ले सकते हो या नहीं। और हाँ, अगर आप पर्पल से अगर आप फ्री शिपिंग चाहते हो तो आपको कम से कम 500 रुपीज़ की शॉपिंग करनी होती है। तो अगर आप फ्री शिपिंग चाहते हो तो आप 500 की शॉपिंग कर सकते हो, वरना तो 49 रुपीज़ जो है डिलीवरी चार्ज देना पड़ता है। तो इसीलिए मैंने 500 से थोड़ी ज़्यादा की मेरी हो भी गई थी शॉपिंग तो मुझे डिलीवरी चार्ज नहीं देना पड़ा।
₹74 के अकॉर्डिंग इसकी जो क्वांटिटी है वो ठीक लग रही है मुझे, और इसका कलर भी ठीक लग रहा है। और इसको लगाया है मैंने, एक बार लगा के यूज़ करके देखा है, तो फ़िलहाल तो ठीक लग रहा है, लेकिन पूरी तरह से जब मैं सैटिस्फाई हो जाऊँगी तब मैं आप लोगों को बताऊँगी कि ये और कितना अच्छा है। अब दिखाते हैं फेस वॉश के बाद, ये है जो इसकी अंदर से पैकेजिंग है, और इसको ओपन करके भी अभी मैं आप लोगों को दिखाऊँगी। मतलब पैकेजिंग ना इतने अच्छे से उन्होंने किया था, आपका जो प्रोडक्ट है वो कैसे भी नहीं निकल सकता है। मैंने बहुत बार बहुत सारे यूट्यूबर्स से सुना है कि वाओ के जो प्रोडक्ट होते हैं वो बहुत अच्छे होते हैं, वाओ की बॉडी लोशन, वाओ के शैम्पू एंड बहुत कुछ वाओ के जो प्रोडक्ट होते हैं वो बहुत अच्छे होते हैं। और इसके बाद जब हम यूज़ करके देख लेते हैं ना, तभी हम उसके बाद सैटिस्फाई हो पाते हैं कि हाँ, यूज़ करने के बाद अच्छा लग रहा है। तो जब मुझे ये यूज़ करने के बाद बहुत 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 अच्छा लगेगा, और मतलब मैं पूरी तरह से सैटिस्फाई हो जाऊँगी, तब मैं इसके बाद आप लोगों को रिव्यू दूँगी कि इसकी अच्छी बातें क्या हैं, बुरी बातें क्या हैं। और फाइनली हम लोगों ने इसका श्री गणेश करके हमने इसको ओपन कर दिया है, और इस पे ना हर जगह आप बॉटल पे लिखा देख सकते हो कि वाओ, वाओ, वाओ। अभी आप देख सकते हो गर्दन पे भी इसकी वाओ लिखा हुआ था, और ये देख सकते हो आप इस तरह का कैसे कैप लगा हुआ है ये। और ये कैप खोल कर इसके बाद जो है, इसके बाद भी ना जब आप कैप खोल देते हो तो इसको आप थोड़ा-सा रोटेट करो, और रोटेट करने के बाद जो इसमें से प्रोडक्ट होगा वो तब निकलेगा, रोटेट करने के बाद, रोटेट करने से पहले नहीं निकलेगा। तो अनबॉक्सिंग देख लिया ना आप लोगों ने, मुझे तो बहुत मज़ा आया अनबॉक्सिंग करने में, क्योंकि आप लोग समझ सकते हो जब भी कोई नई चीज़ आती है जिसको हम लोग ऑर्डर करते हैं, और नई चीज़ आती है तो कितनी एक्साइटमेंट होती है ओपन करने के लिए, यार कैसा है कैसा नहीं है, बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट होती है। तो मुझे बहुत ज़्यादा मज़ा आया, और आप लोग को भी मज़ा आया होगा अनबॉक्सिंग देख के। तो अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हो, आप लोग मेरे वीडियो जो है पहली बार देख रहे हो, और आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है अभी तक, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और पास में जो घंटा आ रहा होगा ना सब्सक्राइब करने के बाद, तो उसको भी प्रेस कर देना, ताकि आप लोग मेरी वीडियो सबसे पहले देख सके। और आप लोग अभी मेरी आंख देख सकते हो बार बार कैसी हो रही है, डेंजरस सी। ये इसलिए हो रही है क्योंकि मैंने फ्लैश ऑन कर रखा है इसीलिए, और थोड़ा फनी सा भी लग रहा है। तो मेरा हो गया, आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, कमेंट करके बताइए कैसा लगा। और मैं मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे से वीडियो के साथ। ओके, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।